क्या आपको पता है, लगभग 30 करोड़ साल पहले पृथ्वी पर कोई भी देश नहीं हुआ करते थे। सारे महाद्वीप एक दूसरे के साथ आपस में जुड़े हुए थे। वैज्ञानिकों ने इसका नाम दिया था पंजिया। वैज्ञानिकों के अनुसार अंतरिक्ष से आए उल्कापिंड पृथ्वी से टकराने के कारण पांजिया का विभाजन शुरू हुआ और अलग-अलग महाद्वीप बनने लगे। वैज्ञानिकों का तो यह भी मानना है कि अगले 25 करोड़ साल में यह सारे महाद्वीप फिर से आपस में जुड़ जाएंगे और पांजिया अल्टीमा का निर्माण होगा। इसी तरह के इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।